हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल सोम व्लॉग्स में मैं हूं शुभम भारती। तो लॉकडाउन के बाद ये मेरा पहला व्लॉग होगा और लॉकडाउन में ज़्यादातर चीज़ें खुल चुकी हैं। तो मैं भी घर पे बहुत ज़्यादा बोर हो रहा था, तो मैंने सोचा कि चलो कहीं ना कहीं घूमते हैं, चलते हैं। तो आज मैं जिसे स्टेट जा रहा हूँ, थोड़ा वहाँ एक्सप्लोर करूँगा और एक छोटा सा व्लॉग सिनेमैटिक जो भी बोल सकते हो वो बनाने की कोशिश करूँगा। आज का मौसम बहुत ही ज़्यादा औसम रहा। मैंने यहाँ पर बैठ के आज सनसेट का पूरा मज़ा लिया और बहुत ही ज़्यादा सुकून मिला मुझे। अभी मुझे घर जाना है, लेकिन मैं यहाँ थोड़ी देर और रुकना चाहता हूँ। सोच रहा हूँ कि यहाँ गाने वाने सुन लूँ, फिर जाके मैं घर जाऊँगा और घर जाके मुझे ही जाके खाना बनाना है। तो अगर आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि व्लॉग का कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा। अगर आप चैनल में नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए चलते हैं, धन्यवाद।